क्या भैया, क्या लेटेस्ट प्रोडक्ट लिया है आप? इनका कलर तो बहुत अच्छा लग रहा है। कहाँ से लाते हो आप इतने एंटीक एंटीक आइटम? ये भैया रिलायंस की मैट है, आज ही आई है हमारे पास। ये है रिलायंस की RL004M। इसका साइज होने वाला है B11। ये देखिए, ये जो माइक्रोस्कोप का बेस आता है D50 वाला, उसमें ये प्रॉपर फिट हो जाती है। ये जो RF4 का जो बेस आता है 7050 प्रो वाला, इसमें भी प्रॉपर फिट हो जाती है। इसका साइज बहुत अच्छा है, इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, इसका इंसुलेशन जो है वो बहुत अच्छा है। ना ये जलेगी और ना ये फूलेगी। बहुत ही अच्छी क्वालिटी रिलायंस की इंसुलेशन पैड है।